तो दोस्तों हम आपको दिखा सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ से जो है, यहाँ से ये रबड़ फट चुका है पूरी बिल्कुल तरह से। हम आपको दिखाएंगे कि रबड़ कैसे फटा है और क्यों फटा है। यहाँ से देख सकते हैं रबड़ पूरा बिल्कुल तरीके से फट गया है। इसी की वजह से हमारा वॉशिंग मशीन के स्पिन पे पानी चू गया था। और यहाँ से आप जो बूश देख रहे हैं, ये बूश घिस जाने के बाद में भी हमारा वॉशिंग मशीन के मोटर पे पानी चला जाता है। तो इसमें दोस्तों फटे हुए के कारण से पानी गया है।